वाह अभी तक कर बेहतरीन। वैसे जो आपका ट्रेनिंग था ना मेन टाइम में मैं वही रखी थी। वाह लंबा सांस बाहर, जी ठीक है। कहाँ तक गया? पसीने किधर गई? लंबा सांस बाहर, फिर से अल्लाह, उस तरफ करवट, नीचे, ऊपर देखेंगे, नीचे, होने दीजिए। एल्बो वाली में हल्की सी पेन होती है। जी जनाब। मैं ख्वाजा रोहेल अली, स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग कोच हूँ मैं, और फ़िटनेस के हवाले से लड़कों के साथ एंगेज रहता हूँ, एलीट प्लेयर्स के साथ। तो आज मैं कायरो सेशन करवाने आया था जनरल अलाइनमेंट के लिए, तो बड़ा अच्छा मुझे फ़ील हुआ। और हर एथलीट को, हर प्लेयर को और इस चीज़ को अडॉप्ट करना चाहिए, क्योंकि मैकेनिकल असेसमेंट पूरी यूरोप में, अमेरिका में तो काफ़ी हर गेम के साथ एसोसिएट है, लेकिन यहाँ पे हमारे प्लेयर्स में जितने इंजरी के मसाइल हैं उसको हल करने के लिए इसको एंगेज करना चाहिए। और तकरीबन हर महीने में एक दफ़ा ज़रूर थ्रू कोचेस ये सेशन लेना चाहिए। थैंक यू।